देसी उपचार में आपका स्वागत है। आज हम आपको खांसी के लिए बहुत रामबाण नुस्खा बता रहे हैं। इससे कोकर खांसी जो खों करके लोग बहुत ज़्यादा खांस के रह जाते हैं, सांस लेने में तकलीफ होती है, तरह तरह से रोगी परेशान हो जाता है, खांसते खांसते मुंह लाल हो जाता है, पलटी भी हो जाती है। ऐसी खांसी के लिए मैं आपको एक दवा बता रहा हूँ। आप बाजार से सीजन में संतरे तो खाते ही, उनके ये ऊपर का जो छिकला होता है उसको आप छाया में सुखा लें। संतरा खाने के बाद ये छिकला बचता है, इसको छाया में सुखा लें। जैसे हमने सुखा लिया है, जब बिल्कुल सूख जाए और कुटने लायक हो जाए तो इसको हम इस तरह डाल देते हैं इसमें, और इसको डालने के बाद में अच्छी तरह से इसको कूट लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमने इसको डाल दिया, अब इसको कूटना शुरू कर दिया। जब ये कुट के बिल्कुल महीन हो जाएगा तो इसको महीन चलनी से छान लेंगे। जब बचता है कुछ तो उसको पुनः डाल के हम इसको कूटेंगे, और कूटने के बाद में महीन चलनी से छान करके एयर टाइट शीशी में रख लेंगे। जब किसी को खांसी होते है तो उसका उपाय ये है कि इसको आधा रत्ती लगे हुए बंगला पान में आधा रत्ती रख देंगे और इसको पान मुंह में दबा लेंगे, इसका रस चूसेंगे। भगवान ने चाहा तो 3 या 4 खुराक में ही ये खांसी चली जाएगी और रोगी को पूरा आराम मिल जाएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इससे लाभ उठाते रहें। धन्यवाद।